إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر حضرات ابھی میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الفجر کی ابتدائی آیتیں تلاوت کی ہیں. مناسبت یہ ہے کہ ابھی آج ہم ذی القعدہ کی 30ویں تاریخ سے 30ویں دن سے گزر رہے ہیں اور آج مغرب کے بعد ہم ماہ ذی الحج میں داخل ہو جائیں گے. ماہ ذی الحج میں جیسے ہم داخل ہوں گے تو اس ماہ ذی الحج کے جو پہلے 10 دن ہیں جسے اشر ذی الحج کہا جاتا ہے یہ شرعی نقطہ نظر سے بڑی اہمیت رکھنے والا عشرہ ہے. اللہ رب العزت نے سورۃ الفجر کی ابتدائی آیتوں میں اس عشرے کی قسم کھائی ہے. کہا والفجر, قسم ہے فجر کے وقت کی, ولیال عشر اور قسم ہے 10 راتوں کی. قسم کھانے والی ذات رب العالمین کی. رب العالمین جن ایام کی قسم کھائے, جن دنوں کی قسم کھائے, جن راتوں کی قسم کھائے, تو مطلب یہ ہے کہ یہ ایام اور یہ دن اور یہ راتیں اور ایام سے کچھ الگ ہیں اور راتوں سے یہ کچھ جدا ہے, کیونکہ رب العالمین ان ایام کی قسم کھا رہا ہے. اسی لیے حضرات اہل علم کے درمیان کتاب و سنت کی روشنی میں یہ ایام بڑی فضیلت والے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت جابر راوی ہیں, ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر, کہ اللہ کو نیک عمل جب بھی ہو جہاں بھی ہو بہت پسند ہے, لیکن ذی الحج کے یہ پہلے 10 دنوں میں ہونے والا عمل اللہ کو جتنا پسند ہے اتنا کسی اور دن ہونے والا عمل اللہ کو پسند نہیں. آپ صدقہ سال بھر کرتے ہوں گے, پر اس عشرے میں جو صدقہ آپ کریں گے اس کی قیمت ہی الگ. آپ تلاوت سال بھر کرتے ہوں گے, لیکن اس عشرے میں جو تلاوت آپ کریں گے اس کی اہمیت ہی الگ. آپ ذکر ہر عشرے میں سال بھر کرتے ہوں گے, پر اس عشرے میں جو ذکر آپ کرتے ہیں اس کی قیمت ہی الگ. الغرض کوئی بھی نیکی ہو, کوئی بھی عمل صالح ہو, اس عشرے میں اسے آپ بجا لاتے ہیں اس کی قیمت ہی الگ ہے, اس کی حیثیت ہی الگ ہے. اس لیے اور آپ اندازہ کیجئے اہل علم کے نزدیک اس عشرے کی آخر کتنی اہمیت ہوگی. شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور ان جیسے دوسرے اہل علم نے باقاعدہ ایک بحث چھیڑی ہے کہ رمضان کا آخری عشرہ افضل ہے کہ ذی الحج کا پہلا عشرہ افضل ہے. اللہ اکبر. اب چاہے اس بحث کا رزلٹ کچھ بھی ہو, نتیجہ کچھ بھی ہو, لیکن ان 10 دنوں کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے یہ بات کافی ہے کہ اہل علم ان 10 دنوں کا مقابلہ اور مقارنہ کس سے کر رہے ہیں, اس کا مفاضلہ کس سے کر رہے ہیں. ماہ رمضان کے آخری عشرے سے کر رہے ہیں. اسی سے سمجھ جاؤ کہ یہ کتنی فضیلت والا عشرہ. بھائیو یہ عشرہ آتا بھی ہے جاتا بھی ہے ہر سال, پر افسوس یہ ہے کہ ہم نے کی میجورٹی بلا مبالغہ میں کہتا ہوں اسے عام دنوں کی طرح سے گزار دیتی ہے.
कोई चेंजेस नहीं हमारी जिंदगी में, कोई तब्दीली नहीं हमारी जिंदगी में, कोई इजाफी इबादत नहीं इस अशर में। ये दलील है इस बात की कि हम ईमान में कहां खड़े हैं, हमारा तखवा कितना कमजोर है। इसलिए मोहतरम भाइयों, आज के खुतबे में मेरा पहला मैसेज आप सब के लिए, मेरी अपनी जात के लिए और सभी सुनने वालों के लिए है कि इस मुबारक अशरे में जहां आज हम मगरिब से दाखिल हो रहे, हमारे अंदर कुछ न कुछ चेंजेस नजर आने चाहिए। कैसे? जैसे माह रमजान का चांद दिखते ही मस्जिदें भर जाती हैं, अल्लाह अकबर, जिन सरों पे टोपियां नहीं होती टोपियां आ जाती हैं, गलत आदत वाले हजरात गलत आदतें छोड़ देते हैं, तब्दीली रमजान में साफ दिखती है और वो तब्दीली इस अशरे में नहीं दिखती है। तो पहला मैसेज और पहला पैगाम मेरा यह है, इस आने वाले अशरे की इन 10 दिनों की कदर कीजिए और अपने अंदर अपनी इबादतों में कुछ इजाफा और अपने रवैये में तब्दीली लाएं, मुनकरात से बचें, मुहर्रमात से बचें, गलत कामों से बचें, गलत आदतों से बचें और हर नेक काम में आगे बढ़ने की कोशिश करें। सवाल यह है, इस अशरे की इतनी अहमियत क्यों है? देखो, तो उसका पहला जवाब तो यह है, जमाने अल्लाह के हैं, दिन अल्लाह के हैं, हर मकान हर जगह अल्लाह की है। अब अल्लाह की मशीयत है, वो जिस जमाने को फजीलत देना चाहे दे, वो उसकी मर्जी है, उसकी मशीयत है, उसने इस अशरे को फजीलत अता की। लेकिन बज़ाहिर जब हम देखते हैं तो इसके कुछ रीजन भी नजर आते हैं, उसमें सबसे बड़ा रीजन और सब यह है, हम देखते हैं इस अशरे में कुछ ऐसी इबादतें जमा हो गई हैं जो इबादतें आपको साल भर नहीं दी। चुनांचे फरीज़ हज जो इस्लाम का सबसे अहम और पांचवा रुकन है, चार अरकान के बाद फरीज़ हज की अदायगी हर साल इसी अशरे में हुआ करती। हुज्जाज किराम के काफिले सुभान अल्लाह कशा कशा बैतुल्ला जा रहे हैं, उमरा कर रहे हैं और इसी अशरे की आठवीं तारीख को सारे हुज्जाज मक्का मुकर्रमा से लब्बैक अल्लाह अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जतन कहकर हज का एहराम बांधते हैं, मिना का रुख करते हैं, वहां से फिर वो अरफा जाते हैं, फिर मुजदलिफा में रात गुजारते हैं, फिर दसवीं तारीख को मिना आते हैं, जमरात को कंकरी मारते हैं। हज के अक्सर अमाल इसी अशरे में अंजाम पाते हैं, फरीज़ हज जैसी इबादत इसी अशरे में। ईद उल अज़हा जो मुसलमानों की ईद उल फित्र के बाद दूसरी ईद है, इसी अशरे में है और ईद उल अज़हा की मुनासिबत से होने वाली ईद कुर्बान, दुनिया भर में करोड़ों करोड़ों जानवर अल्लाह की इबादत के अल्लाह के नाम पर इबादत की गरज से ज़बह किए जाते हैं, जो इबादत के अल्लाह को बहुत पसंद है। फसल इन्ना अतीना कल कौसर फसल लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियक हुवल अब्तर, कुर्बानी की यह इबादत अल्लाह को बहुत पसंद है और वो भी इसी अशरे में। और इसके अलावा इस अशरे की मखसूस इबादत जो अहले इल्म ने जिक्र किए, जिक्र है, कसरत जिक्र, समझ गए? हजरत अब्दुल्ला बिन उमर और अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हुमा जैसे सहाबा के बारे में आता है, ज़िलहिज का पहला अशरा जैसे ही आता वो मार्केट का रुख करते, मार्केट में जहां लोग खरीदो फरोख्त में मसरूफ रहते तो ये लोग मार्केट से गुजरते हुए अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द कहते हुए गुजरते और इनकी तकबीर को सुनकर मार्केट में बिजनेस करने वाले, खरीदने वाले भी, देने वाले भी, बेचने वाले भी, वो भी अपनी अपनी बैठी हुई जगहों पर जिक्र करने लगते, यहां तक कि मार्केट तकबीर की आवाज से गूंज उठता था। तो ये इस अशरे की खसूसियत है, इस अशरे में खास इबादतों का एहतमाम होना चाहिए। भाइयों, आज मेरे खुतबे का जो दूसरा मौजू है इसी से मुताल्लिक और इसी से रिलेटेड, इस अशरे में नौ ज़िलहिज जिसे यौम अराफा कहा जाता है, शरीयत में नौ ज़िलहिज यानी यौम अराफा की बड़ी अहमियत। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज किया था आपने अराफा के मैदान में खुतबा दिया था, मेरा दूसरा मौजू यही है, अराफा के मैदान में आपने एक जामे खुतबा इरशाद फरमाया था और यह खुतबा दरअसल यूं कहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत थी। उस खुतबे में कहा गया एक एक जुमला आपकी वसीयत थी। क्यों?
इसलिए कि हज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बस मदीना गए और यूं कहिए कि अल्लाह की जानिब से बुलावा आने ही वाला था, इशारे मिल चुके थे, दुनिया से रुखसती की तैयारी कर लिए थे। तो आपने अरफा के मैदान में एक खुतबा दिया और बड़ा जामे खुतबा दिया और उसमें आपने जो मैसेज दिया है, जो पैगाम दिया है, ये कियामत की सुबह तक के लिए इस्लाम के तारुफ और इस्लाम के इंट्रोडक्शन की बात आए तो सबसे जामे खुतबा है। इस खुतबे के कुछ नुकात को मैं आज आपके सामने वाजे करने जा रहा हूं। 1,24,000 का मजमा आपके सामने था और आपको मालूम है कि वकूफ आरफा हज का इतना अहम रुख है कि आपने कहा था कि अल हज जो आरफा, हज अगर नाम है तो अरफा के मैदान में ठहरने का, किसी हाजी से अगर अरफा के मैदान का वकूफ छूट गया उसका हज ही बातिल हो गया। और ये वो दिन है, जानते हैं पूरे साल में इस दिन की ये खसूसियत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस दिन जिस कदर लोगों को नारे जहन्नम से आजाद करता पूरे साल में कभी, इस अहम दिन में जो नारे जहन्नम से रिहाई और आजादी का दिन था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तारीखी खुतबा दिया। आपके सामने 1,24,000 का मजमा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली तालीम ये दी। उस खुतबे में आप ये गौर कीजिए, मौजूदा हालात को सामने रखकर हम में से बाज नादान जो इस्लाम को समझते नहीं, शिद्दत पसंदी का आखिरी रविश इख्तियार करते हैं, तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करते हैं, माशरे के अमन के लिए खतरा बनते हैं, वो सुने। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे अरफा में पहला मैसेज आपने क्या दिया? खुतबे अरफा का पहला मैसेज ये था, अला इन दिमाअकुम व अमवालकुम व आराज़कुम حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا। आपने कहा लोगों सुनो सुनो सुनो, तुम्हारी जानें, तुम्हारे माल, तुम्हारी इज्जत आबरू ये सब इसी तरह मोहतरम है जिस तरह आज का ये दिन मोहतरम है अरफा का, जिस तरह ये महीना ज़िलहिज मोहतरम है, जिस तरह ये शहर मक्का मोहतरम है। यानी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो पैगाम दिए। पहला पैगाम ये कि मोमिन की जान, मोमिन का माल, मोमिन की इज्जत आबरू ये हर एक की मोहतरम है, जायज नहीं किसी के लिए कि वो किसी की जान पे हमला करे, जायज नहीं किसी के लिए कि वो किसी के माल को नाहक छीने, जायज नहीं किसी के लिए कि वो नाहक किसी की इज्जत और आबरू पे हमला करे। और आपने जानते हैं इस जान की कीमत, इस आबरू की कीमत, इस माल की कीमत, मोमिन की जान कितनी कीमती है, मोमिन की इज्जत कितनी कीमती है, मोमिन की जान कितनी कीमती है। आपने कहा अल्लाह के नजदीक ज़िलहिज का महीना जितना मोहतरम है, मक्का की सरजमीन जितनी मोहतरम है, अल्लाह के नजदीक एक मोमिन की जान उसी कदर मोहतरम है, मोमिन का माल उसी कदर मोहतरम है, मोमिन की इज्जत आबरू उसी कदर मोहतरम है। अच्छा सवाल ये है कि क्या जान माल इज्जत और आबरू जिसे मोहतरम करार दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ये सिर्फ मुसलमानों की? आप चूंकि वहां मुसलमानों से मुखातब थे इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया, वरना आप अहले इल्म की तफसीरें पढ़िए। अहले इल्म कहते असल ये है, असल ये है, असल कानून और असल कायदा यह है, इस जमीन पर हर इंसान की जान मोहतरम है, जायज नहीं कि नाहक आप उसकी जान के लिए खतरा बने। इस जमीन पर हर इंसान का माल मोहतरम है, असल यही है, जायज नहीं कि नाहक उसका माल आप हड़प करने की कोशिश करें। मुग़ीरा बिन शोबा रजी अल्लाह जब इस्लाम लाए, दो गैर मुस्लिम थे, उनको मार दिए, मार के उनके पास जो माल मिला वो माल लेकर प्यारे नबी की खिदमत में आए और आके कहा अल्लाह के नबी इस्लाम कबूल कर रहा हूं। और कैसे कबूल कर रहा हूं? अभी दो काफिर मेरे साथ थे, उनको मैंने मारा और उनके पास से ये माल मिला है, लीजिए ये माल। बुखारी की हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या जवाब दिया जानते हैं? कहा मुग़ीरा अम्मल इस्लाम फकत कबूलना, रहा तुम्हारा इस्लाम लाना वो तो हमें मंजूर है,
وَأَمَّا الْمَالُ فَمَالُ غَبْرٍ وَخِيَانَةٍ, یہ جو مال تم کہہ رہے ہو لے لو, یہ میں نہیں لے سکتا, اس لیے کہ یہ دھوکے اور خیانت کے ذریعے حاصل کیا گیا مال ہے کہ تم نے ناحق ان کو قتل کیا, قتل کر کے ان سے لائے, ملنا نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مال کو. سمجھ رہے ہیں آپ اس کا مطلب کیا جانتے ہیں؟ خطبہ حجت الوداع کا پہلا میسج اور پہلا پیغام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا وہ سماج اور سوسائٹی کا امن ہے, کہ امن کسی بھی سماج کی سب سے اہم ضرورت ہے. جانیں محفوظ رہیں, آبروئیں محفوظ رہیں, مال محفوظ رہے, سماج میں لوگ ایسے جیئے کوئی کسی کی جان کے لیے خطرہ نہ بنے, کوئی کسی کے مال پہ نہ خرداری نہ جتائے, کوئی کسی کی عزت و آبرو پہ نہ حملہ نہ کرے. فرسٹ میسج آپ نے جو دیا خطبہ عرفہ میں وہ یہ کہ کسی بھی سماج اور سوسائٹی کی بنیادی اور اولین ضرورت امن. اور یہ وہی پیغام ہے جو ہمیں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی میں ملتا ہے. انہوں نے بھی جب اللہ سے دعا کی مکہ کے لیے, شہریان نے مکہ کے لیے, اہالیہ نے مکہ کے لیے, تو معیشت سے پہلے, اکنامک سے پہلے, اقتصاد سے پہلے امن کی دعا کی. انہوں نے کہا رب جعل هذا البلد آمنا, رب جعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات, اے اللہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دینا اور یہاں کے باشندوں کو روزی دینا. دیکھو دعا میں ملازمہ کرو, کھانے پینے کی بات سے پہلے امن کی بات کر لیں, رزق کی دعا سے پہلے امن کی دعا کر لیں. پتا چلا کہ اسلام کے نزدیک معاشرے کا امن اتنا اہم ہے. سماج میں لوگ صبح کریں تو امن سے کریں, لوگ شام کریں تو امن سے کریں, ان کے دن امن سے گزرے, ان کی راتیں امن سے گزرے. اسلام امن کو اتنی اہمیت دیتا ہے. امن نہ ہو, لاکھ انسان لذت کی چیزیں کھائیں وہ اس کے جسم کو لگیں گی نہیں. امن نہ ہو تو آپ بزنس نہیں کر سکتے, امن نہ ہو تو آپ تجارت نہیں کر سکتے, امن نہ ہو تو مسجدوں میں آ کر آپ عبادت نہیں کر سکتے. تو خطبہ عرفہ کا پہلا پیغام اور پہلا میسج آپ نے امن کے حوالے سے دیا, الا ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمۃ یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. دوسرا پیغام, زمانے جاہلیت سے کئی طرح کی دشمنیاں چلی آ رہی تھی, کئی طرح کی عداوتیں چلی آ رہی تھی, کئی طرح کی نفرتیں چلی آ رہی تھی, جنگوں کا ایک سلسلہ چلا آ رہا تھا, قبائل کے درمیان انتقام اور بدلہ لینے کی روایتیں چلی آ رہی تھی. مرنے والا باپ مرنے سے پہلے اپنے بچوں کو وصیت کر جاتا, اس نے فلاں نے جو ہم پہ وہ ظلم کیا اس کا بدلہ ضرور اپنی زندگی میں لینا. انتقام کی وصیتیں ہوتی تھی اس سماج میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن اعلان کیا مکہ مکرمہ میں, آپ نے کہا آج میں جاہلیت کی ساری عداوتوں کو یہی اسی میدان میں دفن کرتا ہوں, زمانے جاہلیت کی ساری دشمنیوں کو میں ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں. آج کوئی قبیلہ کسی قبیلے سے بدلہ نہیں لے گا. الا ان كل شيء من امر الجاهليه موضوع, آپ نے کہا جاہلیت کے جو بھی قصے رہے, جاہلیت کی جو بھی روایتیں رہی, جاہلیت کے جو بھی معاملات رہے, جاہلیت کے جو بھی زیادتیاں رہی, آج میں ان سب کو ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں کہ آگے چل کر کوئی زمانے جاہلیت کے قصوں کو چھیڑے گا نہیں, بدلہ لے گا نہیں. آپ نے معاف کرنے کی تعلیم دی. جو معاشرہ بدلہ لینے کو, انتقام لینے کو کمال سمجھتا تھا, آپ نے عرفہ کے دن یہ پیغام دیا بدلہ لینا, انتقام لینا یہ کمزوری کی علامت ہے, بہادری کی نہیں. سچی بہادری یہ ہے کہ معاف کرو, معاف کرو. اور معاف کرنا یہ ہر کس و ناکس کی بات نہیں, یہ جگر والوں کی بات ہوتی ہے, بڑے لوگوں کی بات ہوتی ہے, ظرف والوں کی بات ہوتی ہے. آپ نے معاف کرنے کا حکم دیا. اور حضرات جب قربانی دینے کی بات آئے نا, قربانی کا آغاز اپنے گھر سے ہونا چاہیے, قربانی کا آغاز اپنے گھر سے ہونا چاہیے. آپ معاف کرنے کی تعلیم دے رہے تھے, آغاز اپنے گھر سے کیا. آپ نے 1,24,000 کے مجمع سے کہا لوگوں سنو,
मैं तुम्हें माफ करने की तालीम दे रहा हूं, सबसे पहले माफी का ऐलान मैं कर रहा हूं। बनू हाशिम का एक छोटा सा बच्चा था, रबिया बिन हारिस का बच्चा, उसे कबीले हुज़ैल के लोगों ने कत्ल कर डाला था। बनू हिशाम के लोग हुज़ैल के कबीले से ये बदला लेने की प्लानिंग में थे, आपने ऐलान कर दिया आज के बाद मेरे कबीले बनू हाशिम के लोग उस बच्चे का बदला नहीं लेंगे, ये उस दुश्मनी को मैं यही खत्म करता हूं। कुर्बानी का आगाज अपने घर से होना चाहिए। तीसरी तालीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी माल को लेकर, आपने कहा अला इन्ना रिबल जाहिलियती मौजूऊ, अला इन्ना रिबल जाहिलियती मौजूऊ तहत कदमैया। मुआशरे में जुल्म की जो सबसे बदतरीन शक्ल है वो क्या जानते हैं? रिबा, सूदी निजाम, सूद, रिबा, ये मुआशरे में जुल्म की बदतरीन शक्ल है। जहां एक अमीर अमीर से अमीर पर हुआ जाता है और गरीब गरीब से गरीब पर हुआ जाता है। सूदी निजाम एक ऐसा जाबिराना निजाम है, जालिमाना निजाम है। एक अमीर शख्स अपनी दौलत के बल पर मुआशरे के गरीबों का खून पसीना चूसता है, पूरी तरह से बेरहम होकर, उसे गरीबों से कोई हमदर्दी नहीं, गरीबों की गमखारी नहीं, गरीबों के दर्द का कोई एहसास नहीं। बेचारा किसान सुबह से शाम तक चिलचिलाती धूप में मेहनत करेगा और जब फसल आएगी सारी आमदनी ले जाकर उस सूदखोर के पास भरेगा जिस सूदखोर से उसने सूदी कर्जा ले रखा है। मेहनत करने वाला मेहनत करके अपनी मेहनत का फल खाने से महरूम, और एक शख्स जिसके पास दौलत है, मेहनत नाम की कोई चीज नहीं, एयर कंडीशन कमरों में बैठा हुआ है, वो इन मेहनत कशों का खून पसीना चूसता है। ये सूदी निजाम की कबाहत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफा के मैदान में ऐलान किया अला इन्ना रिबल जाहिलियती मौजूद तहत कदमैया। आपने कहा मैं जहां जुल्म की सारी रिवायतों और शक्लों को खत्म करने का ऐलान कर रहा हूं, वही लोगों सुन लो, जमाने जाहिलियत से अब तक सूदी लेन देन के जितने मामला चले आ रहे हैं आज के बाद ये चैप्टर क्लोज है। कोई किसी से सूद नहीं लेगा, और किसी ने अगर किसी को सूद पे रकम दे रखी है वो सिर्फ अपना कैपिटल वापस लेगा, सूद नहीं लेगा आज के बाद। आपने कहा मौजूद तहत कदमैया, रिबा के सारे मामलात को आज मैं अपने कदमों तले रगड़ता हूं, कुचलता हूं, ये अल्फाज आपने कहे, रगड़ता हूं अपने कदमों तले। और यहां भी देखो कुर्बानी का आगाज अपनी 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 जात से होना चाहिए, अपने घर से होना चाहिए। यहां भी आपने अपने घर से आगाज किया। प्यारे नबी के चचा हजरत अब्बास, उन्होंने कई लोगों को सूद पे पैसा दे रखा था। हजरत अब्बास ने कई लोगों को सूद पे पैसा दे रखा था। आपने अरफा के मैदान में ऐलान किया कि लोगों, मेरे चचा अब्बास ने जिन जिनको सूद पे पैसा दे रखा है आज मैं ऐलान कर रहा हूं, मेरे चचा के लिए जायज नहीं कि तुम में से किसी से सूद के नाम पे पैसा ले, वो सिर्फ अपना कैपिटल वापस लेंगे, सरमाया वापस लेंगे, सूदी रकम नहीं लेंगे। ये दूसरा अहम पैगाम था। तीसरा अहम पैगाम था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे हज्जतुल वदा में दिया। आप सोसाइटी समाज के हालात से जोड़ते जाए इन पैगामों को। अल्लाह अकबर, आज हुकूक इंसान के नाम से, आजादी इजहार राय के नाम से क्या क्या सब हो रहा है, मौजूदा हालात में सब तालीमात कितनी हैं। और आप जानते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद चौथा पैगाम क्या दिया? खुतबे अरफा जैसे अहम मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौथा पैगाम और चौथा रहम मैसेज ये दिया, इत्तकुल्लाह फिल निसार, लोगों औरतों के सिलसिले में अल्लाह से डरो, और औरत से मुराद बीवियां। आपने कहा अपनी जायदाद और बीवियों के सिलसिले में अल्लाह से डरो, उनके हुकूक अदा करो, उन पे जुल्म और ज़ियादती ना करो। आप जानते हैं अरब का समाज, अरब का मुआशरा इस्लाम से पहले औरत को किस नजर से देखता था? अल्लाह अल्लाह, हाँ, बच्ची को तो और औरत को और सारे हुकूक देना तो छोड़ो,
जीने और जिंदा रहने का जो बुनियादी हक है वो हक भी वो समाज नहीं दिया करता था। इस्लाम ने औरत को इतने हुकूक दिए, उसका रुतबा इतना बुलंद किया, इतना बुलंद किया, इतना बुलंद किया। इस्लाम से कबल जमाने जाहिलियत में जिन लोगों ने ये सब गलतियां की थी वो कफारे के रास्ते ढूंढने लगे हैं अपनी गलतियों को याद कर। एक सहाबी आए, सुनिए, एक सहाबी आए आके कहा, अल्लाह के नबी, मैं वो बेरहम बाप हूं जिसने इस्लाम से कबल अपने हाथों से अपनी 8 बच्चियों को जिंदा दफन किया। अल्लाह के नबी, अब मैं बेचैन हूं, परेशान हूं, बताइए मैं क्या करूं, इस जुल्म का तदारुक कैसे करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, 8 बच्चे, 8 जान, ऐसा करो कि 8 गुलाम आजाद करो। सहाबी ने कहा, अल्लाह के नबी, मेरे पास इतनी माली सकत नहीं है कि मैं 8 गुलाम आजाद करूं। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अगर 8 गुलाम आजाद नहीं कर सकते तो फिर 8 ऊन सदका करो। साहबी ने कहा, हाँ ये ताकत है मेरे पास, 8 जानों के बाद बदले 8 ऊंटों का सदका किया। कहना यह है, अरब का समाज ऐसा था जो औरत को, उसके वजूद को बाइस रुस्वाई और बाइस नहीं से समझता था। ऐसे माशरे में प्यारे नबी ने औरत के दर्जे को इतना बुलंद किया, इतना बुलंद किया, खुतबे अरफा जैसे मौके पर भी आपने मर्दों को एहसास दिलाया कि तुम्हारी बीवियां, इनके तुम पर बड़े हुकूक, अगर हक तलफी करोगे इन पर, जुल्म करोगे तुम पर, इसलिए कि शोहर होने की हैसियत से अल्लाह ने तुम्हें कुछ इख्तियारात दिए हैं, अगर तुमने अपनी इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया तो हश्र की अदालत में तुम अल्लाह के सामने जवाब दे होना। इत्तकुल्लाह फिन्निसा, ये अजीम पैगामात है, ये अजीम तालीमात थी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। और गुफ्तगु के इख्तिताम पे अपने साफ इशारा दे दिया कि लोगों, मेरे दुनिया से जाने का वक्त करीब आ चुका, अब मैं दुनिया से रुख्सत होने वाला। साफ इशारा दिया, अल्फाज नहीं कहे आपने, पर आपने कहा, तरक्तु फीकुम मा इन तमस्सकतुम बिही मन तज़ुन्नू किताबल्लाह। आपने कहा, लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान एक ऐसी चीज छोड़ के जा रहा हूं, तरक्तु, ये लफ्ज तरक्तु में आपने इशारा दे दिया, अब बस दुनिया मैं जिस मकसद के लिए आया था वो मकसद पूरा हो चुका। इसलिए आप जानते हैं ना, इसी दिन में, इसी अरफा के मैदान में, इसी दिन वो आयत नाजिल हुई थी, अल्लाहुम्मा अकमल तो लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, तकमील दीन की बशारत सुनाने वाली आयत इसी दिन नाजिल हुई थी। तो आपने कहा, लोगों, मैं जा रहा हूं, फिर मैं तुम्हारे दरमियान नहीं रहूंगा, मगर मेरा लाया हुआ सामान हिदायत तुम्हारे दरमियान मेरे बाद भी रहेगा, मेरी लाई हुई किताब हिदायत मेरे बाद भी तुम्हारे दरमियान रहेगी। लिहाजा अगर हिदायत पे कायम रहना चाहते हो तो मेरी लाई हुई इस किताब को, जो अल्लाह की किताब पुरानी मजीद है, उसे मजबूती से थाम लेना, और मजबूती से थामोगे तो कभी तुम गुमराह नहीं हो सकते। और ये पैगाम देने के बाद, ये मैसेज देने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,24,000 सहाबा से एक इकरार लिया आपने, एक इकरार लिया आपने, एक गवाही लिया आपने। आपने कहा, वह अंतुम तुसअलून अन्नी फमा अंतुम काइमून। आपने कहा, लोगों, बताओ, हश्र के मैदान में कल तुमसे रब्बुल आलमीन और अहकमुल हाकिमीन मेरे बारे में पूछने वाला है कि मेरे नबी ने तुम तक दीन की अमानत को पहुंचाया क्या। यह सवाल होने वाला है, लोगों, बताओ, तुम क्या जवाब दोगे। सारे सहाबा ने एक जबान होके कहा, 1,24,000 के मजमे ने एक जबान होके कहा, नशहद अन्नक कद बल्लगत व अदैत व नसहत। अल्लाह के नबी, हम हश्र के मैदान में गवाही देंगे कि आपने अल्लाह के दीन की अमानत को बगैर किसी कभी बेशी के अंदर पहुंचा दिया, और हमारी खैर खाही में आपने कभी कोई कसर न छोड़ी, इसकी हम सब गवाही देंगे। ये गवाही जब सहाबा से आपने ली तो आसमान की जानिब उंगली उठाई और फिर उसे 1,24,000 के मजमे की तरफ झुकाया, 3 मरतबा ऐसा किया और कहा, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद, अल्लाहुम्मा शहद, ऐ अल्लाह गवाह रह, ऐ अल्लाह गवाह रह, ऐ अल्लाह गवाह रह,
24,000 का ये मजमा आज एक जबान होकर गवाही दे रहा है कि नबुव्वत और रिसालत की जो जिम्मेदारी, दावत और तबलीग की जो जिम्मेदारी तूने मेरे सुपुर्द की थी, मैंने आज उसको बगैर किसी कमी बेशी के पूरा कर दिया। हजरात, ये वो खुतबा हज्जतुल वदा है जिसकी हैसियत मैंने जैसे बताया खुतबे के शुरू में वसीयत की थी। ये प्यारे नबी की वसीयत है, जरूरत है कि इसे हम खुद समझें पहले। और फिर जो लोग इस्लाम को बदनाम करने पे तुले हुए हैं उनको बताएं कि इस्लाम क्या है, इस्लाम की तालीमात क्या है। लोग इस्लाम के सिलसिले में गलत फहमियों के शिकार इसलिए हैं कि उन्होंने इस्लाम को पढ़ा नहीं है, इस्लाम को समझा नहीं है। पत्थर मुझे जाना है, मुझे चाहने वाला, पत्थर मुझे जाना है, मुझे चाहने वाला, मैं मान हूं उसने मुझे छूकर नहीं देखा। इस्लाम को पढ़ने की जरूरत है। ये पैगाम आम कीजिए, गैर मुस्लिम दोस्तों अहबाब में आम कीजिए। खुतबा हज्जतुल वदा इस्लाम क्या है अगर समझाना तो एक बहुत ही मुख्तसर अल्फाज में इस्लाम का एक इंट्रोडक्शन है। रब्बुल इज्जत से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को इस्लाम के पैगाम तौहीद, पैगाम अमन और पैगाम आफियत को अल्लाह सबसे पहले हमें अपनी जिंदगी में नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए, फिर इस पैगाम के हम सबको अल्लाह इस पैगाम का दाई बनाए, मुबल्लिग बनाए, मुनाद बनाए। अल्लाहुम्मा आमीन। खुतबे के इख्तिताम पर आपको मालूम है ज़िलहिज का महीना जब शुरू होता है तो कुर्बानी करने वालों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हुक्म है कि जो भी कुर्बानी करना चाहते हैं वो ज़िलहिज का चांद नजर आने के बाद से ईद तक अपने नाखून और बाल नहीं काटेंगे। इस बात का खास ख्याल रखिएगा। और कुर्बानी का जानवर अभी से आप सब खरीद रहे होंगे, होना भी चाहिए। सहाबा कहते हैं कुन्ना नुसम्मिनु अज़हिया, कि हम वक्त से पहले कुर्बानी का जानवर खरीदते थे, उसे खिला पिला कर ईद से पहले मोटा करते थे, सेहतमंद करते थे कि अल्लाह के रास्ते में कुर्बान होने वाला जानवर। तो लिहाजा जानवर खरीदते हुए ख्याल रखिए कि जानवर ऐबदार ना हो, क्योंकि हमारे जज्बे बंदगी की अलामत और नजर भी ये जानवर। सेहतमंद जानवर होना चाहिए, तंदुरुस्त जानवर होना चाहिए, ऐबदार जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं हुआ करती है। रब्बुल इज्जत से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला आने वाली इस ईद उल अज़हा को हम सबके लिए ईमान व अमल का पैगाम बनाए। और अल्लाह ताला हमारे वो भाई जो हज्जाज किराम बैतुल्लाह का हज कर रहे हैं, अल्लाह करे कि हज की सारी कार्रवाइयां अमन के साथ, खैर खूबी के साथ, बगैर किसी यानी किसी भी किस्म के खलल के अमन के साथ, आफियत के साथ अंजाम पाए। अल्लाह हम सबको आने वाली अशरे की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह आने वाले अशरे में के बाद हम जो ईद मनाएंगे, अल्लाह ताला ईद उल अज़हा की भी हकीकी मसरतों से हम सबको माला माल फरमाए। अल्लाह आमीन। بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب الحميد.